अगर दोस्तों आपको खांसी है तो हो जाइए सावधान, क्योंकि काली खांसी या कुक्कर खांसी आपकी फसलियां भी तोड़ सकती है। ऐसा ही एक वाकया सामने आया है अमेरिका की मैसाचुसेट्स की एक 66 वर्षीय महिला के बारे में। अचानक उस महिला के फसलियों में दर्द उठा और उसकी बाहरी हिस्सा काला पड़ने लगा। जब उस महिला ने डॉक्टरों को दिखाया, उसके बाद डॉक्टरों ने पाया कि एक्सरे में कुछ फसलियां टूट चुकी है। जब उस महिला ने इसका कारण जानना चाहा तो डॉक्टरों ने इसका कारण काली खांसी या कुक्कर खांसी बताया, जिसे आजकल फसली तोड़ खांसी भी कहा जाता है। तो चलिए जानते हैं काली खांसी या कुक्कर खांसी के बारे में। काली खांसी होने का मुख्य कारण है पर्ट्यूसिस नाम का जीवाणु होता है। जब डॉक्टरों ने इस बारे में अध्ययन किया तो जिसमें पाया गया, अगर हमारा खांसते वक्त सही पोस्चर ना हो या सडन अनप्रिपेयर्ड बॉडी पोजीशन में खांसते हैं तो ऐसे वक्त हड्डियां भी चटक सकती है। और उसमें डॉक्टर कहते हैं ये कैल्शियम की कमी, डी लेवल जीवन सत्व की कमी या ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से भी हो सकता है, जिसके कारण हड्डियां कमजोर हो जाती है और इसे संभव है कि खांसते वक्त हड्डियां टूट सकती है। तो आइए दोस्तों चलो जानते हैं काली खांसी के कुछ घरेलू नुस्खे और उपाय। उपाय नंबर 1, किसी बड़े बर्तन में अच्छा गर्म पानी उबाल लें। उसके बाद उसको चूल्हे से उतार कर इसमें यूकैलिप्टस ऑयल की 2-4 बूंदें डालकर भाप लें, जिससे नाक और मुंह के जीवाणु नष्ट हो जाएंगे और कुछ ही दिनों में काली खांसी ठीक हो जाएगी। ऐसा रोजाना करते रहे। उपाय नंबर 2, अदरक का रस और शहद मिलाकर 2-4 बार लेने से भी काली खांसी ठीक हो जाती है। उपाय नंबर 3, 5-6 छिली हुई लहसुन की कलियां और उसमें नमक मिलाकर कच्चा ही चबाइए। ऐसा दिन में 2-3 बार करने से आपको राहत मिलेगी। उपाय नंबर 4, बारीक पीसी हुई काली मिर्च का पाउडर 5 गुना गुड़ मिलाकर इसकी चने के आकार की गोलियां बना लें और इसे दिन में 3 से 4 घंटे के अंतराल से लें। कुछ ही दिनों में काली खांसी गायब हो जाएगी। यह इलाज खास करके बच्चों के लिए बेहद फायदेमंद है। उपाय नंबर 5, पान के पत्तों के रस में 4 ग्राम शहद मिलाकर चाटने से काली खांसी में राहत मिलती है। उपाय नंबर 6, तुलसी के पत्तों को शहद में मिलाकर खाने से भी काली खांसी से राहत मिलती है। उपाय नंबर 7, बच्चों की काली खांसी का इलाज। 3 बादाम रात में पानी में डालकर रख दें। प्रातः उठकर बादाम के छिलके निकालकर लहसुन की 1 या 2 कलियां और मिश्री मिलाकर पीस लें। अब पेस्ट को रोगी बच्चों को खिलाने से काली खांसी तुरंत कुछ दिनों में छूमंतर हो जाएगी। अगर यह सब उपाय करके भी काली खांसी में राहत न मिले तो अपने फैमिली डॉक्टर की सलाह लें और उचित दवाइयों का सेवन करें, जिससे अंततः आपको काली खांसी से पूरी तरह राहत मिलेगी। और ऐसे ही स्वास्थ्यवर्धक जानकारी के लिए देखते रहिए हेल्दी फंडा। और हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों फिर एक हेल्थ टिप्स के साथ जल्दी मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।